तुमने कभी गौर किया है? सुंदरता हमेशा सतह पर दिखाई देती है, लेकिन महसूस भीतर तक होती है। लोग कहते हैं स्त्री की नाभि जितनी गहरी उतनी सुंदर। पर क्या सुंदरता का पैमाना वाकई गहराई है, या ये हमारी आंखों का धोखा है जो चमक को गहराई समझ लेती है? कोई भी स्त्री चाहे काली ही हो, अगर वो नाभि के नीचे साड़ी पहन ले तो उसकी सुंदरता में चार चांद लग जाते हैं। हर कोई उसकी नाभि के पास जाकर उसकी नाभि की गर्म सुगंध को महसूस करना चाहता है, मानो उसकी गहराई में डूब जाना चाहता हो। मानव मन अजीब है, वह वहाँ सुंदरता खोजता है जहाँ रहस्य हो, जहाँ कुछ छिपा हो, कुछ अधूरा हो, कुछ अनकहा हो, और यही अधूरापन आकर्षण बन जाता है। हम भूल जाते हैं कि सुंदरता पूर्ण नहीं होती, वो अपूर्णता में बसती है। जिसे देखो वही किसी गहराई का दीवाना है। चेहरे की, आंखों की, मुस्कान की, या शायद नाभि की, क्योंकि गहराई में एक भ्रम है कि जितना छिपा हुआ उतना मूल्यवान। स्त्री की नाभि किसी छुपे खजाने से कम नहीं। हर पुरुष उसे चूम कर लूट लेना चाहता है। बाहरी सुंदरता का खेल बड़ा चतुर है, वह आदमी के भीतर की जिज्ञासा से खेलती है। नाभि जो एक साधारण शरीर का हिस्सा है, वही अचानक आकर्षण का केंद्र बन जाती है। क्यों? क्योंकि वहाँ रहस्य है, सीमित दृष्टि है, वहाँ वो भ्रम है कि शायद वही गहराई सुंदरता का प्रतीक है, और मनुष्य उस भ्रम में सौंदर्य देखने लगता है। ये नाभि किसी ब्लैक होल से कम नहीं, जिसके सामने समय भी धीरे हो जाता है। पुरुष इसकी खुशबू सूंघ कर मानो अलग ही ब्रह्मांड में चला जाता है, जहां आइंस्टीन की थ्योरी और रिलेटिविटी के मुताबिक समय और भी धीमा हो जाता है। इस नाभि पर एक छोटी बाली हो तो मानो पुरुष को लगता है ऐसी नाभि को चूमकर वो मोक्ष को प्राप्त हो जाएगा। सुंदरता एक खेल है जहाँ हर व्यक्ति खिलाड़ी है और हर चेहरा एक मंच। कोई खुद को सजाता है, कोई दूसरों को देखता है, और हर कोई किसी गहराई में खोया रहता है। स्त्री की सुंदरता, विशेष रूप से उसकी नाभि की गहराई, बस उसी रहस्य की प्रतीक है जहाँ बाहरी रूप भीतर की कल्पना को जगाता है। अंत में जब रोशनी बुझ जाती है और दर्पण में चेहरा धुंधला पड़ जाता है, तो एहसास होता है गहराई सिर्फ दृष्टि का भ्रम थी। सुंदरता केवल उतनी ही गहरी है जितनी देर तक हम उसे देख रहे हैं। उसके बाद वो बस एक स्मृति बन जाती है, और शायद यही सुंदरता का सबसे बड़ा जादू है। वह हमें धोखा देती है और हम उस धोखे को ही प्रेम कह देते हैं।